बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर, क्या हाल है आप लोगों के। अल्लाह पाक की ज़ात से उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर और आफियत से होंगे। वॉशिंग मशीन जिसको चाहिए तो आइए देखिए ज़बरदस्त किस्म की न्यू और क्लासिक वीडियो। आइए मेरे साथ हो जाएं मेरे व्यूवर्स सारे तैयार कि आज आपके सामने हम दे रहे हैं राडो वॉशिंग मशीन का मुकम्मल कंप्लीट रिव्यू। मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको तमाम सवालात के जवाब इसके अंदर मिल जाएं और कोई सवाल की गुंजाइश ना रहे। बहुत ही मुनासिब प्राइस के अंदर इस टाइम में लेकर आया हूँ काफ़ी दिनों बाद आपके लिए एक ज़बरदस्त और थोड़ा सा डिफरेंट आइटम, क्योंकि मेरे पास ये आइटम फर्स्ट टाइम आया है तो ये फर्स्ट टाइम ही की वजह से मैं आपको दिखा रहा हूँ। और बहुत ही रिजनेबल प्राइस रखे हैं पूरे पाकिस्तान वालों के लिए, कराची टू कश्मीर तमाम लोगों को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ एक फ़ोन कॉल पे। नंबर मेरा आपकी नज़रों के सामने। ये देखिए जनाब, अभी हमने बॉक्सेस का हटाएंगे और इसका मुकम्मल आज दिखाएंगे आपको ना। ये देखिए कि राडो वॉशिंग मशीन प्योर वाइट कलर कौन सा, पाक अरब पाइप जो होता है उसके ये दाने से बनी हुई है और ज़बरदस्त शॉक प्रूफ है, करंट इसमें बिल्कुल नहीं लगता और ज़बरदस्त किस्म की वैरायटी। ये आपके सामने, इसको हम अंदर से भी दिखाएंगे, अंदर से भी आप तवज्जो के साथ साथ देखिएगा। ये देखें आप, इसके अंदर एक बास्केट है और एक अदद पाइप रखा हुआ और एक अदद छोटा सा गिफ्ट है, वो मैं बताऊंगा नहीं, जब आप लोग मंगाएंगे तो खुद देखिएगा। ये इसका बड़ा सा राउटर है, बहुत बड़ा इसका टब है और के साथ साथ इसके अंदर चारों तरफ लाइनिंग है जो बुरश कहलाती है। ये लाइनिंग आ गई है और ये बुरश कहलाती हैं ताकि जब कपड़े इसके अंदर घूमते हैं तो वो इससे टकराते हैं तो आवाज़ भी आती है और कपड़े भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म के ये साफ़ करता है। तो मुकम्मल वीडियो देखते रहिएगा ताकि आपको तमाम सवालात के जवाब मिल सकें। और ये जनाब इसके प्राइस भी हम बताएंगे आपको, ज़बरदस्त किस्म की वैरायटी के, लेकिन अभी नहीं, थोड़ा सा आगे। ये इसकी बैक साइड देख लीजिएगा ताकि आप मुकम्मल वॉशिंग मशीन देखते रहें। तो ये देखें आपके सामने, ये इसका वायर आ गया, वायर के साथ साथ ये इसका पूरा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये बड़ा लार्ज साइज़ की वॉशिंग मशीन है, स्मॉल मीडियम लार्ज 3 साइज़ की वॉशिंग मशीन होती है, लेकिन ये लार्ज साइज़ है। ये इसका आगे जनाब फ्रंट हमेशा का साथ, मॉडल नंबर 786 राडो कंपनी। ये इसका ये ऑन है, अब हम आपको दिखाएंगे, लेकिन अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आइए और ये जनाब हमने कर दी है ऑन इसको, ये अब ये ऑन हो चुकी है और अब आप इसको अंदर से भी देखिएगा और आपको बिल्कुल इंशाल्लाह ताला बड़ा मज़ा आएगा इसको देख के। और इसकी जो टोन है बड़ी प्यारी है। ये देखिए जनाब, ये अब चल के भी ये देखिए चला के हम आपको दिखा रहे हैं। और इसके प्राइस जो हैं बिल्कुल आपके ध्यान में आ रहे होंगे इसके। तो जनाब इसके प्राइस हैं ना 24,000, ना 22,000, ना 18,000, सिर्फ और सिर्फ 16,500 रुपये। जी हाँ, 16,500 रुपये में बिल्कुल न्यू डब्बा पैक वॉशिंग मशीन आपको दी जाएगी, लेकिन पेमेंट जैज़ कैश पर होगी। जी अगर कोई सवाल हो तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर आपकी नज़रों के सामने। और एक मशीन और भी है वो मैं आपको बता दूं, ये है जनाब बिल्कुल लो प्राइस वाली। ये मिलेगी आपको 12,500 रुपये में, मीडियम साइज़ की। जी हाँ, पूरे पाकिस्तान को चैलेंज, सबसे कम रेट 12,500। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी। अपना बेहद ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे, जब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, खुदा पामा एंड अल्लाह हाफिज़।